Assalamu alaikum respected viewers, I am Dr. Mohammad Ansari, Assistant Professor of Pediatrics and Family Medical Specialist। और आज मैं बताने जा रहा हूँ ब्लड प्रेशर चेक करने का तरीका, किस तरह से ब्लड प्रेशर चेक किया जाता है। ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए दो तीन तरह की मशीन्स मार्केट में अवेलेबल है। एक एनरॉयड टाइप है जिसे मैनुअल भी कहा जाता है, मैनुअल बीपी सेट। ये इसमें इस तरह से डायल होता है, उसके ऊपर नीडल होती है। दूसरा होता है मर्क्यूरिक। मर्क्यूरिक जो है वो गोल्ड स्टैंडर्ड है, क्योंकि मर्करी का कॉलम जो है वो अंडर प्रेशर जब हाई जाता है तो वो एक स्टैंडर्डाइज तरीके से जाता है। साइंटिफिकली उसमें गलती के चांसेस बिल्कुल नील हैं। थर्ड नंबर पे है हमारे पास डिजिटल थर्मामीटर, सॉरी डिजिटल बीपी सेट, जो कि ऑसिलेटरी मेथड की मदद से चेक करते हैं। तो इन तीनों का इस्तेमाल मैं आज आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये एंड्रॉयड और डिजिटल बीपी सेट जो है उसको किस तरह से इस्तेमाल करें। इसके जो मेथड है चेक करने के वो तीन तरह के हैं। एक मेथड है आपका पेल्पेटरी मेथड, आप जो है बीपी सेट लगाते हैं और पेल्पेट करते हैं पल्स को। दूसरा आपका मेथड है ऑस्कल्टेटरी मेथड, जिसमें आप स्टेथ अपने कानों पे लगाते हैं और सुनते हैं कॉटोकॉफ साउंड्स। तीसरा है ऑसिलेटरी मेथड, जो कि डिजिटल जो बीपी सेट हैं वो मेजर करते हैं बाय ऑसिलेटरी मेथड। ये ऑसिलेशंस देते हैं हल्की सी, और उन ऑसिलेशन में जो जो इंटर जो जो एब्रेशंस आती हैं बाय पल्स, उसको ये डिटेक्ट करते हैं कि किस जगह पे वो एब्रेशन आनी शुरू हुई है और किस जगह पे एब्रेशन आनी वो ख़त्म हो गई है। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि किस तरह से बीपी सेट अप्लाई करना है, इसके पार्ट्स क्या हैं। बीपी सेट का ये ब्लैडर है। ब्लैडर जो अंदर रबर का पीस होता है उसको ब्लैडर कहते हैं। ये जो अंदर इसके रबर का पीस है उसको ब्लैडर कहते हैं। बाकी इसकी स्लीव है सारी, जो कि कपड़े की बनी हुई है, वेलक्रो की मदद से ये अटैच होती है। इसका ये मीटर है और ये इसका बेलो है, और साथ ट्यूबिंग है बीपी सेट की। बीपी सेट को जब आपने लगाना है तो इसके ऊपर निशान बना होगा कि इस जगह पे आर्टरी को रखें, आर्टरी को इस जगह पे रखें। आर्टरी आप सबसे पहले फील कर लें। आर्टरी आपकी जो ब्रेकियल आर्टरी होगी वो इस जगह पे आपको यहाँ पे ये बाइसेप्स के मसल के बिल्कुल साथ नीचे मिलेगी। पहले इसको फील कर लें और आप ब्लैडर को इस तरह से अटैच करें कि ये रोटेट होके ऐसे वेलक्रो ऊपर अटैच हो जाए, और इसको जो है वो फोर्सफुली आपने अटैच करना है। कुछ लोग उल्टा लगा देते हैं इसको। उल्टा किस तरह से लगा देते हैं कि इस तरह से करके, और ब्लैडर जो है वो ऊपर की तरफ आ जाता है। उनका ख्याल होता है शायद ये ठीक है, ये ट्यूबिंग जो है ये बाहर की तरफ नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे लोग इस तरह से भी घरों में लगा के बीपी चेक करने की कोशिश करते हैं। ये बिल्कुल गलत तरीका है। जो आपका ब्लैडर है वो नीचे अंदर की तरफ होना चाहिए। देखें इसमें डिफरेंस है। ब्लैडर पहले आपने अटैच किया, और कहाँ पे अटैच करना है, ये जहाँ पे आपको नब्ज नजर आ रही है वहां से थोड़ा 2 सेंटीमीटर ऊपर, ये जो आपका एल्बो है, एल्बो जॉइंट से तकरीबन 2 सेंटीमीटर ऊपर आपने लगाना है। फिर एक थिन लेयर ऑफ क्लॉथ जो है वो एक्सेप्टेबल है, इसको ऊपर उठा लें। तो ये अगर बैंड नहीं बना रही, अगर ऊपर जो है वो बैंड नहीं बना रही, तो ये बिल्कुल ठीक है, इसका कोई मसला नहीं है, इसको आप ऊपर उठा लें। लेकिन अगर खवातीन ने बाज़ का तंग कपड़े पहने होते हैं, वो ऊपर बैंड बना देता है, उस बैंड की बजाय बेहतर ये है कि आप नीचे ही रखें इसको, स्लीव को, और इसके ऊपर कफ अप्लाई करें। ठीक है। अब कफ का साइज कैसा होना चाहिए? कफ का साइज आपका होना चाहिए जी, जो कि आपके शोल्डर से लेके एल्बो तक के हिस्से को एटलीस्ट 2/3 कवर करें। जो एल्बो शोल्डर से लेके एल्बो तक जो आर्म की लेंथ है उसका 2/3 हिस्सा ब्लैडर की चौड़ाई को कवर करना चाहिए। और इसके सर्कमफेरेंस कितना होना चाहिए, वो भी 2/3 या उससे ज्यादा हिस्से को इसे कवर करना चाहिए। अब आपने इस तरह से बीपी कफ अटैच कर दिया, और ये जो इधर क्लिप होता है, क्लिप की मदद से आपने जो इसका मीटर है वो साथ ही अटैच कर लिया। अब हम देखते हैं जी पैल्पेटरी मेथड से कि क्या बीपी आया है। नब्ज आपने सामने रख ली, और नब्ज को थोड़ा सा सेमी प्रोन सेमी फ्लेक्स पोजीशन में रख लिया, और आपने इन तीन फिंगर से इंडेक्स, मिडल और रिंग फिंगर की मदद से आपने पल्स पैल्पेट करना शुरू कर दी, और इसको आपने इन्फ्लेट करना शुरू कर दिया। पेशेंट का आर्म जो है ना बिल्कुल रेस्टिंग पोजीशन में होगा, और पेशेंट कितनी देर से रेस्ट कर रहा होगा, तकरीबन 30 मिनट से पेशेंट जो है वो रिलैक्स पोजीशन में होगा। एटलीस्ट 15 मिनट से पेशेंट रिलैक्स पोजीशन में होगा। अगर पेशेंट रिलैक्स पोजीशन में नहीं होगा तो उसका बीपी जो है वो हाई आएगा। अगर फिजिकल एक्टिविटी या एकदम सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद आप बीपी चेक करेंगे तो वो हमेशा हाई आएगा, तो उसको नॉर्मली इंटरप्रेट नहीं करना। बीपी आपने जब भी चेक करना है वो पेशेंट ने उस वक्त 10-15 मिनट 20 मिनट रेस्ट किया हो, आराम से बैठा हुआ हो। आपने इसको इन्फ्लेट करना शुरू किया, और एक स्टेज आएगी जहां पे आपकी नब्ज आनी रुक जाएगी।
ये यहाँ पे नब्ज़ नहीं आ रही। फिर वापस आए आप आहिस्ता आहिस्ता, तो आपकी नब्ज़ एक जगह पे वापस रिज्यूम हो जाएगी। इस मेरे दोस्त की नब्ज़ 114 पे या 116 पे रिज्यूम हो गई। उसके बाद आपने पैल्पेट्री से आपने सिस्टोलिक ऊपर वाला जो है वो कंफर्म कर लिया कि हाँ जी ये 114 है और 115 है। अब इसकी क्या सिग्निफिकेंस है पैल्पेट्री की? जब आपने ऑस्कल्टेटरी करना है तो आपने इससे 10 सेंटीमीटर ज़्यादा इन्फ्लेट करना है, कम से कम 10 mm ऑफ मर्करी ज़्यादा इससे इन्फ्लेट करना है। ये नहीं करना कि 200 तक पहुंच जाना है हर एक मरीज में। आपने ये, मैं ईयर पीस नहीं लगाता क्योंकि ईयर पीस लगाने से फिर मुझे अपनी आवाज़ सही नहीं नज़र आएगी। यहाँ पे आपने जहाँ पे आर्टरी है वहाँ पे आपने ब्रेकियल आर्टरी के ऊपर इसको रख दिया और आपने जो है ये जो इसका बेलो के साथ वेल्व है इसको बंद कर दिया, और आप जो है वो आपने जहाँ तक मेजर किया था 114 आया था, तो मैं अभी 130 तक तकरीबन इसको इन्फ्लेट करूंगा, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेट नहीं करूंगा, और फिर जेंटली आऊँगा। कितना, किस स्पीड से नीचे आऊँगा? 2 mm ऑफ मर्करी पर सेकंड की स्पीड से मैं नीचे आऊँगा। यकदम नीचे नहीं आऊँगा, यकदम भागते हुए नीचे नहीं आऊँगा, आहिस्ता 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 नीचे आऊँगा। और जहाँ पे साउंड्स आना शुरू होंगी, क्वार्टर ऑफ साउंड टक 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 पल्स के साथ आना शुरू होंगी, वो मैं देखता रहूँगा। और जहाँ पे अपीयर होगी वो मेरा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर होगा, और जहाँ पे वो मफल्ड हो जाएंगी साउंड, क्वार्टर ऑफ साउंड जो मफल हो जाएंगी, तो वो मेरा डायस्टोलिक यानी नीचे वाला ब्लड प्रेशर होगा। ठीक है जी। ब्लड प्रेशर ये मेजर करने का सही तरीका है। इसको बहुत ज़्यादा हाई, बहुत ज़्यादा नहीं इन्फ्लेट कर लेना, बहुत ज़्यादा जो है वो तेज़ी से नीचे नहीं आना। 2 mm ऑफ मर्करी पर सेकंड के हिसाब से आपका जो सुई है वो वापस चलनी चाहिए, 2 mm ऑफ मर्करी के हिसाब से वापस चलनी चाहिए। अब ये आपका पैल्पेटरी भी हो गया, आपका ऑस्कल्टेटरी भी होगा। बाज़ लोगों में जो क्वार्टर ऑफ साउंड है, जो एंड वाला लोअर वाला है, वो ख़त्म ही नहीं होता क्वार्टर ऑफ साउंड, तो उसमें आप जो है वो एंड की तरफ नहीं देखेंगे, आप मफलिंग जहाँ पे मफल्ड हो जाए वहाँ पे क्वार्टर ऑफ साउंड, उसको आप लेते हैं कि जी ये लोअर बीपी है। ये हो गया जी एक तरीका। अब बच्चों में जब आ जाता है, तो बच्चों में ये जो साइज मैंने बताया था कफ का, ब्लैडर का जो साइज बताया था, वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो बच्चों में आपने देखना है उसके आर्म के हिसाब से 2/3 ऑफ आर्म लेंथ को कवर करना चाहिए और 2/3 ऑफ आर्म सर्कमफेरेंस को, ऐसी जो गुलाई है आर्म की इर्द गिर्द, उसको मेजर करना चाहिए। अभी हम देख लेते हैं डिजिटल बीपी सेट कैसे। ऑस्कल्टेटरी मेथड, वो ऑसिलेटरी मेथड है, ये हमने पैल्पेटरी और ऑस्कल्टेटरी से कर लिया। अभी ऑसिलेटरी मेथड से, ये भी बहुत सिंपल है, बहुत इजीली अवेलेबल है, बहुत मिनिमल सी प्राइस में अवेलेबल है ये बीपी सेट। इसमें भी इसी तरह से निशान बने होते हैं। अगर नहीं भी निशान बने तो जहाँ पे ट्यूबिंग निकल रही है ना, ये जगह आपने आर्टरी के ऊपर रखनी है। इसी तरह से बेयर आर्म के ऊपर या एक थिन सी लेयर हो, उसके ऊपर आप लगाएंगे और आप इसको अच्छी तरह से सिक्योर करेंगे, फोर्सफुली आर्म के अगेंस्ट इसको सिक्योर करेंगे। ठीक है, और आप बटन प्रेस करेंगे। जब आप अप्लाई कर चुके हो तो फिर आप इसके ऊपर बटन प्रेस करें, तो ये फिल होना शुरू। डोंट मूव ये बताता है कि जी आपने मूव नहीं करना है, आप बिल्कुल जो है वो स्टिल पोजीशन में रहें। तो अब जो है ये खुद ही जो है वो अपर रीडिंग आएगी, अपवर्ड फिल करेगी इसने, इसका क्योंकि ऑसिलेटरी का मेथड है, तो ये थोड़ा सा बाज़ का ज़्यादा फिल करके फिर वापस आना शुरू होती है। अब ये वापस आना शुरू हो गई है। ये जो दिल का निशान है, ये इसके साथ साथ नब्ज़ ले रही है, इसको पता है कि अभी नब्ज़ आ रही है। तो ये जो हमने मेजर किया था रफली कि 114 है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, इसमें पल्स आना शुरू हो जाती है, तो वही तकरीबन इसने मेजर किया है। और यहाँ पे ये मैं बताता चलूँ, थोड़ा सा डिफरेंस हमेशा, हर दफ़ा आप मेजर करेंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, 4, 5, 10 डिग्री का डिफरेंस आपको हमेशा मिलेगा। उसकी रीज़न ये होती है कि हमारी हर सांस के साथ जो है वो चेंजेस आती रहती हैं। हम डीप सांस अंदर खींच ले तो उसके साथ बीपी हमारा डाउन हो जाता है। हम जो है वो सांस अगर जो है वो बाहर निकाल के रोक लें तो उसके साथ हमारा बीपी जो है वो डाउन हो जाता है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके साथ दिल के अंदर पानी, खून का आना और खून का पंप करना, ये मैकेनिज्म चेंज होते हैं। तो बाज़ बार लोग कहते हैं जी हमने उसके पास चेक कराया था 110 था, दूसरी जाके क्लिनिक से चेक कराया तो 125 था। ये देखे ना, वो या तो पहले ने गलत किया या दूसरे ने गलत किया, ये गलत नहीं होता। इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें इफेक्ट करती हैं। इसके ऊपर वॉक इफेक्ट करती है, फिजिकल एक्टिविटी इफेक्ट करती है, जो उस वक्त इक्विपमेंट इफेक्ट करता है, आपके जिस्म के अपने बॉडीली मैकेनिज्म जो है वो इफेक्ट करते हैं कि किसी वक्त आपका बीपी थोड़ा सा डाउन होता है, किसी वक्त आपका बीपी थोड़ा सा हाई होता है। तो ये वेरिएशन लगातार आती रहती है।
तो ये था व्यूअर्स मेरी आज की वीडियो रिगार्डिंग ब्लड प्रेशर। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी, आप लोग इससे फॉलो करके घर पे अच्छे तरीके से अपने बुजुर्गों का बीपी चेक करेंगे और उससे फ़ायदा होगा। और मुझे उम्मीद है कि आप मेरी वीडियो को और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों रिश्तेदारों को भी रिकमेंड करेंगे। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।